हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका हमारे चैनल जी कुमार किचन में। तो आज हम बनाएंगे पास्ता, वो भी बिल्कुल इंडियन स्टाइल में और इंडियन टेस्ट में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में जो बेल का आइकन है उसे भी दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमें किन किन चीज़ों की जरूरत है इसे बनाने के लिए। सबसे पहले हम पानी को गर्म करेंगे उबालने के लिए, क्योंकि पहले हमें पास्ता को उबालना है। तो पानी हमने एक पतीले में रख दिया है, उसमें डालेंगे आधे छोटे चम्मच नमक और पानी में आने देंगे उबाल। जैसे ही पानी में उबाल आता है हम इसमें डाल देंगे पास्ता और इसे हमें 2 से 2.5 मिनट तक मीडियम आंच पे उबलने देना है। तो तब तक हम देख लेते हैं बाकी चीजें। तो ये हमने लिया है लगभग 2 मीडियम साइज के बारीक कटे हुए टमाटर, 1 कप गाजर लिया हमने बारीक कटे हुए, और शिमला मिर्च 1 बड़े साइज का हमने बारीक काट लिया है। हम लिया है 1 प्याज मीडियम साइज के बारीक कटे हुए, कुछ धनिया का पत्ता लिया है हमने, और 1 से 1.5 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है हमने। और कुछ मसाले लेंगे, जैसे आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, जीरा और काली मिर्च का पाउडर 1 छोटा चम्मच, लाल मिर्च का पाउडर 1 बड़ा चम्मच और धनिया का पाउडर 1 बड़ा चम्मच। चलिए हम देख लेते हैं तब तक कि हमारा पास्ता जो है वो उबला है कि नहीं। तो पास्ता को हम चेक करेंगे। तो ये देखिए, ये बिल्कुल परफेक्ट उबला हुआ है। तो इसे हम पानी से निकाल के, पानी से छान के अलग रख लेंगे साइड में। और कढ़ाई चढ़ाएंगे गैस पे, उसमें डालेंगे 2 बड़े चम्मच तेल। तेल को हो जाने देंगे हम गरम। जैसे हमारा तेल गरम होता है हम इसमें डालेंगे प्याज बारीक कटे हुए, और प्याज को हमें हल्का ब्राउन होने तक भुनना है इसमें। तो जैसे ही हमारा प्याज हल्का ब्राउन होता है तो हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो चलिए अदरक लहसुन का पेस्ट हम डाल देते हैं इसमें, और इन्हें भी हमें लगभग 20 से 30 सेकंड तक प्याज के साथ भून लेना है। और उसके बाद हमें इसमें डालना है बारीक कटे हुए टमाटर। तो टमाटर को हमें एकदम सॉफ्ट होने तक थोड़ी देर भूनना है। तो इसे थोड़ा सा हम पहले भून लेते हैं। जैसे ही हमारा टमाटर हल्का सा सॉफ्ट होता है तब इसमें हम डाल देंगे ये मसाले। तो ये मसाले हमने डाल के इसके मसाले के साथ टमाटर को अच्छी तरह से भूनना है, ताकि जो मसाला जो है अच्छी तरह से भून जाए और टमाटर भी हल्का सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए, सब टमाटर पूरी तरह से गल चुका है और मसाला भी हमारा भून चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे गाजर बारीक कटे हुए और शिमला मिर्च डाल देंगे, और डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। याद रहे हमें पास्ता में भी उबालते समय उसमें नमक डाला था, तो इसलिए नमक जो है हम टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। और इसे भी हम थोड़ी देर तक मसाले के साथ भून लेंगे। तो इसी बीच हमने क्या किया है, ये इसमें 2-3 हरी मिर्च काट के डाला है। आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं, अगर आपको तीखा पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो थोड़ी देर हमें इन सब्जियों को भूनना है मसालों के साथ। उसके बाद इसे हमें थोड़ा सा, इसमें 1 कप लगभग पानी डालेंगे हम, क्योंकि हमें सब्जियों को जो है थोड़ा सा पकाना है। तो इसके 1 कप पानी डाल के तो इसे मिक्स कर देंगे हम, और इसे हम ढक के 2 मिनट या 2.5 मिनट तक पकने देना है धीमी आंच पे। तो चलिए फटाफट इसे हम ढक देते हैं और इसे 2 से 2.5 मिनट तक हम पकने देंगे। 2 से 2.5 मिनट के बाद हम इसे देखेंगे। तो ये हमारा सब्जी जो है वो बिल्कुल ही पक चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसे कर देंगे मिक्स, और इसमें डालेंगे हम ये पास्ता। तो पास्ता डाल के हमें इसे मिक्स करना है अच्छी तरह मसालों के साथ। और इसमें हमें 2 चीज और डालनी है। तो पहले हम पास्ता को अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं मसालों में। तो ये देखिए, मसालों में मिक्स करते हुए भी इसे थोड़ा पकाएंगे, कुछ देर तक इसे मिक्स करेंगे हम। तो अब इसमें डालेंगे ये धनिया का पत्ता, और ये गरम मसाला जो हमने वीडियो में आगे आपको नहीं दिखाया था, गरम मसाला डालेंगे आधे बड़े चम्मच, और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते रहना है। 20 से 30 सेकंड तक इसे हम मिक्स करेंगे, और बस ये तैयार है हमारा पास्ता, बिल्कुल इंडियन स्टाइल में और इंडियन टेस्ट में। तो इसे जरूर ट्राई करें। और इसमें ज़्यादा कुछ सामान जो हमारे किचन में सामान रहता है, उससे ही फटाफट हम बना लेंगे इसे। तो वीडियो पसंद आई
तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।